Bismillahir Rahmanir Rahim. Today the topic is after apple picking in the syllabus of BA by Robert Frost. First of all, the pronunciation line to line. My long two-pointed ladders sticking through a tree toward heaven's hill, and there's barrel that I didn't fill beside it, and there may be two or three apples I didn't pick upon some bough. But I am done with apple picking now. A sense of winter sleep is on the night. The scent of apples I am dosing off. I cannot rub the strangeness from my sight. I got from looking through a pane of glass. I skimmed this morning from a drinking trough and held against the world of hoary grass. It melted. I let it fall and bake, but I was well. Upon my way to sleep before it fell, and I could tell what form my dreaming was about to take. Magnified apples appear and disappear, stemmed and blossomed, and every fleek of russet showing clear. My instep arch not only keeps the arch, it keeps the pressure of ladder round. I feel the ladder sway as the boughs bend, and I keep hearing from the cellar bin the rambling sound of load on load of apples coming in. For I have had too much of apple picking. I am overtired of the great harvest I myself desired. There were 10,000 fruit to touch, cherish in hand, lift down and not let fall for all that struck the earth, no matter if not bruised or spiked with stubble, went surely to the cider apple heap. As of no worth, one can see what will trouble this sleep of mine, whatever sleep it is. Worry not gone, the woodchuck could say whether it's like his long sleep as I describe it's coming on, or just some human sleep. Robert Frost was an American poet. He was the poet of 20th century, and President Kennedy said about him, the great American poet of our time. These were the words of Kennedy. Robert Frost एक कद्दावर poet है जिसके कई followers हैं. At the same time, जो poem आपको पेश की गई है Robert Frost की After Apple Picking, at the same time the poem is combination of two things, reality and fantasy. Please have a seat. Anyway, set or fancy ka combination hai. In this poem there are apples which are the symbol of desires, and there is sleep which is a symbol of death, and there is apple picking which symbolizes the picking of desires. इस पोएम में राइटर बताता है, वो कहता है कि मेरी सीढ़ी, मेरी दो मुंगी सीढ़ी रख्त के साथ एप्पल के ट्री के साथ लगी हुई है, उसका रुख ऊपर की तरफ है, और मेरे साथ एक बैरल रखा हुआ है जिसके अंदर मैं एप्पल तोड़ तोड़ के रख रहा हूँ. मैं सुबह से एप्पल तोड़ रहा हूँ, इस वक्त मुझे नींद आ रही है, बिल्कुल वैसी नींद आ रही है, मेरी आंखों में वैसी नींद उतर रही है जैसे सुबह सवेरे मैंने बर्फ का एक टुकड़ा उठाया था, और उस टुकड़े के दरमियान में से मैंने सामने वाली घास वाली दुनिया को देखा था, तो वो दुनिया मुझे धुंधली सी नजर आई थी, मेरी आंखों के अंदर ऐसी ही धुंधलाहट पैदा हो रही है. मैं सेब तोड़ तोड़ कर थक गया हूँ, और मेरा पाँव भी पेन कर रहा है, और अभी तक बैरल भरा नहीं है, अभी इसके अंदर और एप्पल्स भी रखने हैं मैंने,
और कुछ एप्पल बिल्कुल साथ मेरे हाथ के शाखों पर लटके हुए हैं, राइप है। मैं ये भी तोड़ना चाहता हूँ लेकिन मुझे नींद आ रही है। और पोइट कहता है, पता नहीं ये मेरी दायमी नींद है या मेरी वक्ती नींद है। तो असल में राइटर ने कहा यह है कि सारी ज़िंदगी इंसान ख्वाहिशात ही तोड़ता रहता है, एक ख्वाहिश के बाद दूसरी ख्वाहिश। आपने कहा मैट्रिक हो जाए, मैट्रिक हो गया, फिर एसए की ख्वाहिश, फिर बीए की ख्वाहिश, फिर प्रोफेशनल लाइफ की ख्वाहिश, और इस तरह ज़िंदगी आगे बढ़ती जाती है और आप सारी ज़िंदगी एप्पल तोड़ते जाते हैं और आखिर थक जाते हैं, आपको नींद आ जाती है, और नींद का मतलब है आपको मौत करीब आ जाती है और आप मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। एक्चुअली दिस वॉज द कंसेप्ट थीम विच यू वॉन्ट टू डिलीवर यू। नाउ सी लाइन टू लाइन आप देखें वॉट इज द थीम प्रेजेंट इन द बिटवीन द लाइन्स। माई लॉन्ग टू पॉइंटेड लैडर्स स्टिकिंग, मेरी लंबी दो मुंही सीढ़ी स्टिकिंग चिमटी हुई है थ्रू अ ट्री, एक दरख्त ट्री के साथ सीढ़ी का लगा हुआ होना और उसका रुख ऊपर की तरफ होना, ये हसद को हवस को सिंबलाइज करती है। अभी उसके अंदर की हवस ख़त्म नहीं हुई, अभी वो मजीद डिजायर्स तोड़ने के बारे में सोच रहा है या तैयार है उसके लिए। टू वर्ड हेवन स्टिल, अभी भी इसका रुख आसमान की तरफ है। एंड देर इज बैरल दैट आई डिडंट फिल, और यहाँ पर एक बैरल है, कनस्तर है जो मैंने अभी तक भरा नहीं है। एक डब्बा मेरे पास रखा हुआ है, ड्रम रखा हुआ है, जिसको मैंने अभी तक भरा नहीं है, वो अधूरा है। ड्रम इज एक्चुअली द सिंबल ऑफ योर स्कल, आपकी स्कल का सिंबल है कि ये खोपड़ी जो है ख्वाहिशात से भरती नहीं है। बिसाइड इट, इसके अलावा देयर मे बी टू और थ्री, यहाँ पर दो तीन एप्पल्स सेब हैं आई डिडंट पिक, जिनको मैंने अभी तक तोड़ा नहीं है। विद एपिंग आई डिडंट पिक अपॉन संभव, और नज़दीक की किसी टहनी पर दो तीन सेब हैं जो मैंने अभी तक तोड़े नहीं हैं। बट आई एम डन विद एप्पल पिकिंग नाउ, लेकिन मैं एप्पल तोड़ तोड़ कर थक चुका हूँ। एसेंस ऑफ विंटर स्लीप इज ऑन द नाइट, और रात के अंदर सर्दियों की नींद की खुशबू मौजूद है। मुझे ऊंग आ रही है या रात के अंदर नींद की खुशबू मौजूद है। द सेंट ऑफ एप्पल्स, और इसके अंदर एप्पल्स की खुशबू भी मौजूद है। रात के अंदर दो किस्म की खुशबू है, एप्पल की खुशबू भी मौजूद है और नींद की खुशबू भी मौजूद है। आई एम ड्रोसिंग ऑफ, मुझे ऊंग आ रही है, मुझे नींद आ रही है। आई कैन नॉट रब द स्ट्रेंजनेस फ्राम माई साइट, साइट आँखें, मैं अपनी आँखों में से स्ट्रेंजनेस ये अजनबी एहसास, रब मलना आँख का मलना, मैं अपनी आँखों को मलकर इस अजीबोगरीब एहसास को बाहर नहीं फेंक सकता। आई गॉट फ्राम लुकिंग थ्रो अ पेन ऑफ ग्लास, मैंने देखा था थ्रो में से, अ पेन ऑफ ग्लास मैंने शीशे के टुकड़े में से देखा था, पैन टुकड़ा। आई स्किम्ड, जो मैंने उठाया था दिस मॉर्निंग, इस सुबह, फ्राम द ड्रिंकिंग ट्रफ, पानी पीने वाले नदी से, मैंने पानी पीने वाली पानी वाली नदी से मैंने वो जो सुबह शीशे का टुकड़ा नहीं बर्फ का टुकड़ा, राइट ने उसे शीशे का टुकड़ा कह दिया है, बर्फ का टुकड़ा जो मैंने उठाया था सुबह और उसमें से जैसा मैंने देखा था। एंड हेल्ड अगेन द वर्ल्ड ऑफ होरी क्रॉस, और मैंने घास वाली दुनिया के दरमियान में उसे रखा था, सामने घास वाली दुनिया है, बागात हैं, उसने नदी में से वो पेन ऑफ ग्लास उठाया और उसको ऐसे दरमियान में रखा, और उसके अंदर से जब उसने बाहर की दुनिया को देखा तो वो उसे धुंधली नजर आई। राइटर सिर्फ इतना बताना चाहता है, इस वक्त मेरी आंखों में जो ड्रोसिंग है, मेरी आंखों में जो नींद है, उसकी धुंधलाहट बिल्कुल ऐसी ही है, सिंपल ये बताना चाहता है। इट मेल्टेड, और ये बर्फ का टुकड़ा पिघल गया। एंड लेट इट फॉल एंड ब्रेक, और मैंने इसे गिरा दिया और ये टूट गया। बट आई वॉज वेल अपॉन माई वॉय टू स्लीप बिफोर इट फेल, लेकिन मैं जान गया कि इसके नीचे गिरने से पहले मैं नींद के रास्ते पर चल निकला था, जिस तरह हमने बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ में कहा था कि इंसान जब पैदा होता है वो मरना शुरू कर देता है, बचपन से इंसान का रुख
मौत की तरफ होता है। जैसे कि हमने पढ़ा था लाइट्स आउट में कि इंसान के मॉर्निंग में शुरू होने वाले तमाम ट्रैक किस तरफ जाते हैं, नींद के जंगल के किनारे पर जाते हैं, मौत की जंगल के किनारे पर जाते हैं। सेम राइटर कहता है, वो कहता है मैं जब सुबह सवेरे मैंने वो पेन ऑफ ग्लास उठाया था और देखा था और धुंधला हुआ धुंधली हुई दुनिया को देखा, तो मुझे तब से अंदाजा हो गया था कि मेरा सफर जो है किसी धुंधली हुई दुनिया की तरफ है, यानी कि नींद की तरफ है, यानी कि मौत की तरफ है। एंड आई कुड टेल what form my dreaming was about to take, और मैं उस वक्त बता सकता था, सुबह सवेरे बता सकता था कि मेरे ख्वाब किस तरह के होंगे। मैग्नीफाइड एप्पल्स अपेयर एंड डिस्पेयर, मेरे ख्वाबों में बड़े बड़े सेब होंगे जो जहर होंगे, गुम हो जाएंगे टेमेंट और ये सेब टेमेंट से नजर आएंगे, एंड ब्लॉजमेंट और फूल वाले एंड से। अगर आप सेब को देखें तो सेब की एक जगह पर टहनी होती है तो दूसरी तरफ छोटा सा फूल होता है, फूल मुरझा चुका होता है, ब्राउनिश कलर का छोटा सा होता है, आपको महसूस नहीं होता लेकिन टहनी जरूर महसूस होती है। जो टहनी वाला एंड होता है सेब का उसे कहते हैं स्टैमेंट और दूसरी साइड को क्या कहते हैं, ब्लॉजमेंट कहते हैं। तो सेब जो मेरे ख्वाब में आएंगे उसे अंदाजा था वो स्टैमेंट होंगे या ब्लॉजमेंट। ये ब्लॉजमेंट और स्टैमेंट का मतलब है सेबों के ढेर होंगे उसके सामने, यानी कि मैं सारी जिंदगी ख्वाहिशात तोड़ता रहूंगा, मुझे बचपन से ही अंदाजा हो गया था। एंड एवरी फ्लीक ऑफ रसट शोइंग क्लियर, और फ्लीक जरा, रसट सुर्खी मैल, और सुर्खी मैल छोटे छोटे जरे शोइंग क्लियर, सेबों पर वाजे नजर आ रहे होंगे। मैं इन स्टेप आर्च, मेरा जो इन स्टेप आर्च है, मेरा पाँव जो है, पाँव का तलवा जो है, नॉट ओनली की आर्च, ये महज आर्च नहीं है, टकने वाला जोड़ जो है, हमारा जो टकने वाला जोड़ है इसे इन स्टेप आर्च, मेरा पाँव का तलवा और टखना, ये जो जगह है ये महज आर्च नहीं है, महज जोड़ नहीं है, इट कीप्स द प्रेशर ऑफ लेड राउंड, बल्कि इसके ऊपर सीढ़ी के राउंड पोल का प्रेशर है। जब आप सीढ़ी के ऊपर ठहरे होते हैं, सामने सीढ़ी ठहरी हुई है, आप देख रहे हैं उसके गोल डंडे होते हैं, आप जब उसके ऊपर ठहरते हैं तो आपके पाँव को नीचे से प्रेशर होता है सीढ़ी का, जब आप काफ़ी देर ठहरे रहें। बस पॉइंट यही बताने वाला है कि मैं सीढ़ी पर काफ़ी देर से ठहरा हुआ हूँ, काफ़ी देर से ठहरने की वजह से मेरे पाँव के ऊपर प्रेशर है सीढ़ी का। तो इस बात से वाजे क्या हुआ, वाजे ये हुआ, पॉइंट ये कहना चाहता है कि मैं बहुत देर से ठहरा हुआ हूँ और ये ख्वाहिशात तोड़ तोड़ कर थक रहा हूँ मैं। अब हम सारी जिंदगी ख्वाहिशात ही तो तोड़ते रहते हैं। आप अपने वालदैन की लाइफ देख लीजिए कि बचपन से कहाँ अपना कैरियर बनाने निकले थे, तालीम से फारिग होकर उन्होंने प्रोफेशनल लाइफ में गए, फिर मैट्रिमोनियल लाइफ में आए, अब वो ये चाहते हैं कि उनके बच्चों की शादियाँ हो जाएं, वो बूढ़े हो रहे हैं लेकिन फिर भी उनकी ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होती, ख्वाहिशात की कनस्तर अभी भी खाली है, उसमें ख्वाहिशात तोड़ तोड़ कर भरी जा रही हैं, यही ज़िंदगी है। और ख्वाहिशात के तोड़े बगैर भी ज़िंदगी कुछ नहीं है, ज़ीरो है, हमारे पास करने के लिए कुछ भी नहीं होगा। तो ये एक हकीकत भी है, एट द सेम टाइम ये एक बिटर ट्रूथ भी है, तल्ख हकीकत भी है एट द सेम टाइम। आई फील द लेडर स्वे एज द बोज बेंड, और जैसे ही बोज बेंड होती है, जैसे ही शाखें नीचे झुकती हैं, तो साथ ही सीढ़ी जो है वो भी झूल जाती है। एंड आई कीप हियरिंग फ्रॉम द सेलर बिन, और मैं आवाज़ सुन रहा हूँ तहखानों में से, तहखानों में से आवाज़ सुनता हूँ द रैम्बलिंग साउंड, और ये साउंड किस तरह की है, गड़गड़ाहट वाली आवाज़ है, क्यों, तहखाने के अंदर सेब स्टोर किए जा रहे हैं और सेब जब स्टोर किए जाते हैं तो ड्रम के लुढ़काने की आवाज़ कुएं के कानों में आ रही है। ऑफ लोड एंड लोड ऑफ एप्पल्स कमिंग इन, और सेबों के ढेर मुसलसल आ रहे हैं। फॉर आई हैव हैड टू मच, मैं बहुत थक चुका हूँ ऑफ एप्पल पिकिंग से, आई एम ओवर टायर्ड, मैं बहुत थक चुका हूँ ऑफ द ग्रेट हार्वेस्ट आई मार्शल डिजायर्ड, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, अंडरलाइन कीजिए इसे, ऑफ द ग्रेट हार्वेस्ट आई मार्शल डिजायर्ड, और इतनी बड़ी फसल की ख्वाहिश मैंने खुद ही की थी,
पोइट कहता है मैंने खुद ही इतनी बड़ी फसल की ख्वाहिश की थी। ख्वाहिशात हम अपनी जिंदगी में खुद ही बढ़ाते हैं, बड़ी बड़ी ख्वाहिशात कर लेते हैं और उसके पीछे सारी जिंदगी गुजर जाती है हमारी। देयर वर 10,000 फ्रूट टू टच, यहाँ पर हजारों फ्रूट ऐसे जिनको टच करना है, हजारों फ्रूट ऐसे जिनको टच करना है। मैंने एक स्टोरी पढ़ी, ख्वाहिशात की बात मुझे याद आ गई है, एक स्टोरी पढ़ी। एक ब्रिज के ऊपर एक लड़की है और वो रात के वक्त ब्रिज के किनारे पर चढ़ जाती है, फिर नीचे उतर आती है और नीचे रोड पर कोई चीज़ देखती है, फिर ब्रिज के किनारे पर चढ़ जाती है। शायद वो खुदकुशी करना चाहती है, सुसाइड करना चाहती है। एक आदमी अंधेरे में उसे छुप कर देख रहा होता है कि ये क्या कर रही है, और वो ऐसा ऐसा क्रीप करता हुआ उसके करीब पहुंच जाता है, उस लड़की को पकड़ लेता है। अरे व्हाट यू आर डूइंग, वो कहती है आई एम कमिटिंग सुसाइड, मैं तो सुसाइड कर रही हूँ। अच्छा तो करो। वो कहते हैं मेरे पास $10 हैं, मैं कभी सोचती हूँ कि इन $10 को खर्च करके मरूं, कभी सोचती हूँ इसको यहीं पर छोड़ दूं। वो कहते हैं फिर ऐसा करते हैं, पहले $10 खर्च कर लेते हैं, उसके बाद तुम सुसाइड कर लेना। वो एग्री हो जाती है, चले जाते हैं दोनों। और पहले पहले एक ब्लाइंड वैमन मिलती है तो उससे वो एक रोज खरीदते हैं और $2 का रोज खरीद लिया जाता है। ब्लाइंड वैमन उसे बड़ी दुआएं देती हैं और लड़की कहती है हमने ये $2 तो बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया, हमने बाकी $8 रह गए हैं, इन्हें इस्तेमाल करना है। एक घर में आदमी झांक कर देखता है, वहां पर खातून खाना ने कुछ डिश बनाकर रखी हुई है आलू की, और बेटा और बाप दोनों उस आलू को खा जाते हैं। वो वापस आते तो बड़ी वो हैरान होती है, कहते तुमने ऐसे ही पोटैटोज खा लिए, आलू खा लिए, मेरा इंतजार नहीं किया, मैं रोटियां पकाने गई थी। वो उस मंजर को देखते हैं, फौरन भाग कर जाते हैं, $4 में वो नाश्ता भी ले आते हैं और वाइन भी ले आते हैं, और उस घर में बैल देकर इंटर होते हैं और कहते हैं कि वी आर हेयर टू सेलिब्रेट अ ब्रेकफास्ट विद यू। वो बड़े खुश होते हैं और उनके साथ बैठ के वो ब्रेकफास्ट करते हैं, खा लिया खाना, बाहर निकलते हैं। लड़की कहती है ये भी हमने ठीक खर्च कर लिए हैं, ये $4 भी ठीक खर्च हो गए हैं, अब $4 बाकी रह गए हैं। वो आदमी कहते हैं टैक्सी जा रही हो तो उसे रोकता है, कार रुक जाती है, कार में बैठ जाते हैं। जो ही कार में बैठते हैं तो टैक्सी ड्राइवर कहते हैं कहाँ, वो कहते बस चले चलो ऐसे। लड़की परेशान होती है कि अब ये कहाँ लेकर जा रहा है और $4 को इसमें खर्च करने का क्या जवाब है। एक जगह कहता है कि टैक्सी रोको, रुकती है, वो कहते पीछे लो, पीछे रहता है, कहते इस बैंगलो के अंदर, बंगले के अंदर कर लो। वो उस बंगले में अंदर कर लेता है गाड़ी को और लड़की उसकी तरफ देखती है, भाई यहाँ आने का क्या मकसद है। तो वो उस लड़की को कहता है, सामने देखो, बिल्कुल सामने। जब लड़की देखती है उस बड़े सारे घर की बालकोनी में एक बाबा बैठा होता है जिसने अखबार जो है वो अपनी थाई पर रखा होता है, उसके ऊपर उसकी कोनी होती है और हाथ जो उसका होता है वो चिन पर होता है, और उसने सर को टिकाया होता है हाथ पर, चाय का कप भी सामने रखा होता है और वहां पर सो रहा होता है। वो कहती है क्या है ये मंजर, वो कहती है देखो। वो कहता है देखो, इस बाबे ने इस मंजर को क्रिएट करने के लिए अपनी जिंदगी के 50 साल जाया कर दिए हैं कि मेरा एक घर हो, उसकी बालकोनी में मैं बैठूं और ऐसे बैठ के चाय पीऊं और अखबार पढ़ूं, और वो तुमने मंजर सिर्फ $4 में देख लिया है। उस शख्स ने ब्लाइंड हॉर्स की तरह 50 साल मेहनत की तो वो सीन क्रिएट किया, और तुमने वो सीन $4 में खर्च कर दिए, कैसा लगा ये $4 का खर्च होना। उसने कहा ये $4 भी बिल्कुल ठीक खर्च हो गए हैं। उसके बाद उस लड़की को जिंदगी का ऐसा एहसास हुआ कि वो दोबारा अपनी जिंदगी में मगन हो गए। ठीक है, तो ये ख्वाहिशात हैं। बाज़ुकात एक ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, एक सीन क्रिएट करने के लिए हम सारी जिंदगी दाव पर लगा देते हैं, ब्लाइंड हार्स की तरह उस जिंदगी में मेहनत करते हैं और जाया कर देते हैं जिंदगी। ठीक है, तो राइटर कहता है यहां पर
कहते ऑफ द ग्रेट हार्वेस्ट आई माई सेल्फ डिजायर्ड, और इतनी बड़ी फसल की ख्वाहिश मैंने खुद ही की थी। ये वही फसल है जो बाबे ने काटी है। देयर वर 10,000 फ्रूट टू टच, यहाँ पर 10,000 फ्रूट हैं, हजारों फ्रूट्स हैं जिनको मैंने टच करना है, यानी कि यहाँ पर हजारों ख्वाहिशात हैं जिनको मैंने टच करना है, कैरिश इन हैंड, और मैंने इसको हाथों के अंदर संभालना है। लिफ्ट डाउन एंड नॉट लेट फॉल, मैंने इनको उठाना है इन फ्रूट्स को, और मैंने इन्हें गिरने नहीं देना है। और मैंने इसे गिरने नहीं देना है, यानी कि ख्वाहिशात को संभाल संभाल कर रखना पड़ता है, इनको गिरने नहीं देना पड़ता। फॉर ऑल दैट स्टक द अर्थ, और वो तमाम फ्रूट जो जमीन से टकरा जाए, नो मैटर इफ नॉट ब्रूसेड, इसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता अगर वो जख्मी ना भी हो, और स्पाइक या उनमें कोई कांटा ना भी चुभे, विद स्टबल नीचे गिरकर, वेंट श्योरली टू द साइडर एप्पल हीप, वो लाजमी सेब के जूस निकालने वाले ढेर पर भेजे जाएंगे। राइटर ये कहना चाहता है, वो कहता है जिन सेबों को सही तरह से संभाला नहीं जाएगा वो नीचे गिर जाएंगे, जख्मी हो जाएंगे, और फिर वो ज्यादा कारामद नहीं रहेंगे, वो कम कीमत पर बिकेंगे, वो उनकी वैल्यू कम हो जाएगी। राइटर का मकसद ये है कि ख्वाहिशात को संभालना पड़ता है, जो ख्वाहिश जख्मी हो जाए उसकी वो वैल्यू नहीं रहती। जिससे याद है ओल्ड मैन की, जब वो मार्लिन को पहली बार जब उसके ऊपर अटैक हुआ था तो वो जख्मी हो गई थी, तो ओल्ड मैन बड़ा डिसहार्ट हुआ था क्योंकि उसकी ख्वाहिश जख्मी हो गई थी, ख्वाहिश मौजूद थी लेकिन जख्मी हो गई थी। एज ऑफ नो वर्स वन कैन सी वट विल ट्रबल, एक आदमी अंदाजा कर सकता है कि क्या ये मुसीबत होगी कि ख्वाहिशात को संभालना कितना बड़ी मुश्किल बात है, कितनी मसायब है इसके अंदर, ख्वाहिशात को बड़ी तवज्जो से संभालना पड़ता है। दिस स्लीप ऑफ माइंड, और ये जो मेरी नींद है, वॉट एवर स्लीप इट इज, चाहे जिस तरह की भी नींद है, वरी नॉट गॉन, अगर वो चला ना गया होता, ये जो मेरी नींद है ये किस तरह की नींद है, और अगर वो चला ना गया होता तो मुझे बताता, कौन चला ना गया होता, देखिए आगे, द वुडचक, वुडचक एक परिंदा है, सॉरी वुडचक एक चूहे जैसा जानवर है, चूहे जैसा जानवर है जो 6-6 माह सर्दियों के अंडरग्राउंड हो जाता है और सोया रहता है 6-6 माह, ठीक, यानी कि तवील नींद लेता है। राइटर कहता है अगर वुडचक जो थोड़ी देर पहले यहां पर मौजूद था, मैंने देखा था, अगर वो चला ना गया होता तो मुझे बताता कि मेरी नींद किस तरह की है, कुट से मुझे बता सकता वुडचक, वेदर इट्स लाइक हिज, क्या ये उसकी तरह की तवील नींद है, लॉन्ग स्लीप तवील नींद है, एज आई डिस्क्राइब, जैसा कि मैंने अपनी नींद बयान की है, इट्स कमिंग ऑन, कि मुझे नींद आ रही है, और जस्ट सम ह्यूमन स्लीप, या ये एक मामूली सी नींद है, एक रात की नींद है जैसे इंसान की होती है, यानी कि वुडचक की नींद को उसने सिंबलाइज किया है डेथ के साथ, मौत के साथ, और ह्यूमन स्लीप को उसने सिंपली अपने साथ। तो राइटर ये कहना चाहता है कि पता नहीं ये मेरी दायमी नींद है या ये मेरी वक्ती नींद है, यानी कि राइटर ने आखिर में इंडिकेशन दे दिया है कि पूरी पोएम सिंबलाइज कैसे करनी है, पूरी पोएम का मकसद क्या है, कि इंसान सुबह, एक किसान सुबह सवेरे उठता है, एप्पल तोड़ते तोड़ते थक जाता है, उसके बाद उसे नींद आ जाती है और सो जाता है। इसी बात को हम यूं भी देख सकते हैं, इंसान बचपन से ही ख्वाहिशात तोड़ने के लिए आगे बढ़ता है, ख्वाहिशात तोड़ते तोड़ते थक जाता है और फिर आखिर मौत के मुंह में चला जाता है। लड़खड़ाना, टकराना, ओके, एक्यूट पोएट्री, पेज नंबर 58, एक्यूट पोएट्री, एक्यूट इंग्लिश वर्स बाय एपी पब्लिशर।
reference. These lines have been taken from the poem After Apple Picking, written by Robert Frost. Context. Desire is the very essence of man. ख्वाहिश इंसान का खासा है, एसेंस है. बट देर आर टू ट्रेजडीज इन लाइफ. लेकिन जिंदगी की दो ट्रेजडीज है. वन इज टू लूज योर हार्ट डिजायर. एक ट्रेजडी ये है कि जब इंसान अपने दिल की ख्वाहिश को खो बैठे, पूरा ना कर सके. द अदर इज टू गेन इट. और दूसरा दुख ये है कि इंसान अपनी ख्वाहिश पूरी कर बैठे. जब ख्वाहिश पूरी हो जाती है तो उस वक्त आप परेशान हो जाता है इंसान कि मैं क्या करूं आप. इसीलिए मैट्रिक के बाद ऐसे का गोल बनता है, उसके बाद बीए का बनता है, फिर प्रोफेशनल लाइफ का बनता है, फिर नन्हे मुन्ने यस हाँ उन बच्चों का बनता है. ठीक है, उस वो वाली बात भी बच्चे कहते करें ना साथ साथ शादी वाली, तो वो भी कर दिया. तो ख्वाहिश जब पूरी हो जाती है तो फिर इंसान कहता है कि मैं क्या करूं, मुझे काम बताओ मैं क्या करूं, मैं किसको खाऊं. इन दिस पोएम द पोएट पॉइंट्स आउट दैट, वैसे हमारी एमए की स्टूडेंट हैं एक हिना सना, वो दोनों ट्विन हैं. वो समझती कम है लेकिन याद करने के लिए हर वक्त तैयार होती हैं. बस उनके लिए हम यही कहते हैं कि बस शना हिना तो कहती हैं मुझे काम बताओ मैं किसको याद करूं, ठीक है मैं किसका टेस्ट दूं. इन दिस पोएम द पोएट पॉइंट्स आउट दैट, इस पोएम में पोएट ये वाजे करता है कि लिविंग इज एन इलनेस, कि जिंदगी एक बीमारी का नाम है. टू विच स्लीप प्रोवाइड्स रिलीफ, और इस बीमारी को नींद जो है वो आराम मुहैया करती है, रिलीफ मुहैया करती है. इट्स जस्ट पेन किलर, लेकिन नींद जो है ये पेन किलर है. द रेमेडी इज डेथ, इस बीमारी का इलाज मौत ही है. जिंदगी एक बीमारी है और इस बीमारी का इलाज मौत है. जो वक्ती नींद आती है ये पेन किलर है. एक्सप्लेनेशन. इन दीज सिंबलिक लाइंस द वर्ल्ड ऑफ रियलिटी एंड ड्रीम्स इज स्ट्रेंजली इंटरमिंगल्ड. इन लाइंस में, इन अलामाती लाइंस में, हकीकी दुनिया और ख्वाबों की दुनिया अजीबोगरीब तरीके से मिक्स हो गई है. Their silver and golden apples are actually desires of mortal man. यहाँ पर सिल्वर और गोल्डन कलर के जो एप्पल हैं वो एक फानी इंसान की ख्वाहिशात हैं. एंड दीज आर अनलिमिटेड, और ये ना ख़त्म होने वाली ख्वाहिशात हैं. एंड एग्जॉस्टिंग, और ये थका देने वाली है. सो स्लीप या डेथ इज अ डिलाइटफुल हाइडिंग प्लेस फॉर वेरी मैन. इसीलिए थके हुए इंसानों के लिए मौत ही वह खुशगवार छुपने की जगह है. कमेंट्स देखें. द पोएम टेल्स अस दैट डिजायर इज लाइक सी वॉटर. ये पोएम बताती है कि ख्वाहिश जो है एक समंदर के पानी की तरह है. द मोर वी ड्रिंक, जितना ज्यादा इसको हम पीते हैं, द थर्स्टियर वी बिकम, उतने ज्यादा प्यासे होते जाते हैं. नाइस ऑफ यू.